ਅੱਜ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਇਲਾਕਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ 60 ਤੋਂ 70% ਲੋਗ ਮੱਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਦਵਾਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹਾੜੂ ਮੱਕੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਆਲੂਆਂ ਤੋਂ ਬਟਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਇਹ ਡਾਕਟਰ ਸਾਈ ਦਾਸ ਜੀ ਇਹ ICAR ਜਿਹੜਾ ਮੁਲਕ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਰਿਸਰਚ ਦਾ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਹੈ ਉਹਦੇ ਐਕਸ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਰਹੇ ਆ ਮੇਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰੋ ਕਿ ਮੱਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਜ਼ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਕਿੰਨੀ ਖਾਦ ਪੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਕੀ ਡਿਸਟੈਂਸ ਰੋਟੂ ਰੋ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਦੋਂ ਕਿੰਨਾ ਪਾਣੀ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖਰਚਾ ਹੈ ਉਹ ਘਟੇ ਨੰਬਰ 1 ਤੇ ਨੰਬਰ 2 ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਦਾ ਝਾੜ ਕਿਦਾਂ ਵਧਾਇਆ ਜਾਵੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਝੋਨੇ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਆ ਉਹਦੇ ਦੇ ਕੀ ਝੋਨੇ ਦਾ ਬਦਨਾਮ ਮਕੀਨਾ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਉਹਦੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਟ్రਾਇਲ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ ਕੀ ਝਾੜ ਉਹਦਾ ਅਸੀਂ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਝੋਨੇ ਦੀ ਬਦਲਵੀਂ ਕਰ ਸਕੀਏ ਜਿਹੜੀ ਹੜੂ ਮੱਕੀ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪੀਣ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਆ ਸਾਡਾ ਮੀਨ ਐਸਟ ਅੱਜ ਪਾਣੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਕਿ ਪਾਣੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਕਤੋਂ ਆ ਇਹ ਕੰਸਮ ਨੇ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਕਟਾਈ ਜਾ ਸਾਰਾ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਆ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਸਿንስ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਮੀਨ ਅਜੰਡਾ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਚ ਮੱਕੀ ਦੀ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਵਧਾਉਣਾ ਹੈ ਤੇ ਡ੍ਰਿਪ ਇਰੀਗੇਸ਼ਨ ਤੇ ਜੀਮਿਦਾਰ ਨੂੰ ਸਬਸਿਡੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਡ੍ਰਿਪ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪ ਆਪ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੱਕੀ ਦੀ ਫਸਲ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਪਾਣੀ ਲਾ ਸਕੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾਟਰ ਲੈਵਲ ਜਿਹੜਾ ਡਾਊਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਾੜੂ ਮੱਕੀ ਲਾਉਣ ਕਰਕੇ ਉਹਦਾ ਪਛਾਹ ਹੋ ਸਕੇ ਸੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 10 ਤੋਂ 15 ਫਾਈਲਟ ਜਿਹੜੇ ਡੈਮੋਨਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ 플ੌਟਸ ਲੱਗਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮਹੀਨੇ ਚ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਆ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਮੱਕੀ ਦੀ ਫਸਲ ਹੋएगी ਵੱਖਰੀ ਵੱਖਰੀ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਆਪਦੀ ਟੈਕਨੀਕਸ ਆਪਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਜੀਵਨਤਾ ਤੇ ਕੁਇਟ ਵਾਦੇ ਖਰਚਾ ਘਟੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜਾ ICAR ਦੇ ਹਿੱਟ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮਹੀਨੇ ਚ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦਿੱਤਾ साके नॉलेज है वो डिस्ट्रीब्यूट होगी जिम्मेदार तक रहा uh, मैं डॉक्टर साई दास और मक्का पे अपना जो जो भी मैंने आज तक रिसर्च किया और जो दूसरे देश में हो रहा है उसका शेयर करने के लिए मुझे यहाँ बुलाया गया और मैं एम एल ए साहब का उनके भाई साहब करण सिंह का बहुत धन्यवाद करता हूँ कि तो मुझे आकर के किसानों से कुछ सीखा और सीखा और जो कुछ ये कर रहे हैं और जो हम कर रहे हैं आपस में हम मिलजुल कर ये देखेंगे कि जो ये कर रहे हैं जो हम इनको बोल रहे हैं वो करें अगर उसमें कुछ हम बदलाव कर सकते हैं इनके विचारों को और पैसा खर्चा खेती में बहुत बढ़ रहा है किसान का वो तो कैसे घटाया जाए और मक्की की पैदावार बढ़ती रहे और साथ में जो पानी का इंतजाम ऐसा किया जाए जो पानी की रिक्वायरमेंट नहीं होती मक्खियों ऐसे तरीके से लगाई जाए तो कम पानी दे करके और समय पर जितना जरूरत है पानी उतना ही दिया जाए और जिससे क्या है पानी भी बचे पैदावार भी अच्छी हो और किसानों की इनकम भी बढ़े और जो कहा है कि आने वाला समय पानी के ऊपर युद्ध होगा कभी होगा और हमारी जो फ्यूचर जनरेशन है उनको स्वस्थ ज़मीन स्वस्थ पानी स्वस्थ वातावरण मिलेगा तो वो भी ठीक रहे और जो किसान का खर्चा बढ़ रहा है खर्चा तो करते रहो बाद में हम जब तोड़ते हैं जाकर भजन अपनी अनाज का और खर्चे का फिर तो खेती कहते हैं आज की डेट में खेती काटे की खेती है तो खर्चा घटा करके तभी मुनाफा होगा इन चंद बातों के साथ मैं आपके जो किसान हैं उनका धन्यवाद करता हूँ अगर हमारी एक बात भी इनके समझ में आ गई तो मेरे को फायदा हो जाए इनको भी शायद इनकी बात ही मैंने मेरे को समझ में आएगी मैं दूसरे देशों तो राज्यों में जाकर बताऊंगा देखो भाई आलू के बाद जो भी खेती करते हैं वैसे फर्टाइल होती है वही फसल आलू के बाद लगाएंगे उसकी इनकम उसकी पैदावार वैसे बढ़ जाती है कम खाद डालने धन्यवाद नहीं धान का नहीं है देखो ये क्या है हाँ धान का है। जो पहले हमारे किसान हमारा आलू कटने के बाद एकदम धान लगा देते थे बंगाल के अंदर भी ऐसा होता था बंगाल का उदाहरण देता हूँ आपको उड़ीसा के एग्जाम्पल देता हूँ धान के बाद धान लगाते हैं धान के बाद धान धान के बाद धान लेकिन अब धान के बाद वो तो मक्का लगाते हैं उसमें क्या है उनकी पैदावार बढ़ गई खर्चा घट गया जहाँ तो पावर है वहाँ पावर नहीं होती तो डीजल से पानी निकाल के खेत को डालते हैं लेबर खर्चा पानी का खर्चा डीजल का खर्चा फील्ड कम और पैदावार कम और राइस की और मक्का की पैदावार ज्यादा खर्चा कम और आज के अंदर कम से कम सात लाख या लाख मक्का का हो गया है और जो मक्का बाहर से मंगाते थे उनको अपनी तो ही पंजाब में बहुत देखिए अगर हम किसान को मक्की ना लगा कर कहेंगे तो राइस लगाएगा जहाँ हरियाणा पंजाब के अंदर एक वोट की राजनीति है आप गवर्नमेंट भी कोई सकेगी पानी नहीं दोगे तो तो अगर अगर मक्की हम कहते हैं दस बारह लेती है तो धान लेगा सत्तर पानी आप ये बताइए फ्लड इरीगेशन लेगा और ये लेगा रिच फ्लो में लगाते हैं तो वन फोर्थ पानी तो वैसे होगा पर सिंचाई का और मैं कहता हूँ तो दस पानी या बारह पानी लगे कहाँ बारह पानी का कहाँ सत्तर पानी तो आपका नब्बे परसेंट पावर बचा स्प्रिंग मेज में भी और आपका सत्तर परसेंट पानी बच जाए और नहीं तो राइस लगाएगा किसान को तो आप रोक नहीं सकते ना तो एक उसका अच्छा अल्टरनेटिव है मक्का स्प्रिंग में हालांकि हम भी मना करते हैं हरियाणा पंजाब में ना ले। तो क्या लगाए आज की जमीन का रेट बहुत हाई है उसको तीन फसल लेनी लेनी है जब तीन फसल लेनी है तो उसको ऐसा अल्टरनेटिव बताया जाए जिसमें उसकी इनकम भी बढ़ जाए और हमारे नेचुरल रिसोर्स की भी प्रोटेक्शन हो जाए और उसका मक्का ही है ट ये आपका बहुत अच्छा सवाल है हर सरकार मजबूर जब होती है ना तो उसको आगे आना पड़ता है अब गवर्नमेंट भी मजबूर है उसको तेल बाहर से बहुत मंगाना पड़ता है अमेरिका अपना तेल बनाता है 140 मिलियन टन मक्का इथेनॉल में यूज करता है ब्राजील अपना तेल बनाता है और इंडिया ने अब सोचा है कि धान से मक्का से राइस से मक्का एक ऐसा अच्छा अल्टरनेटिव मिल रहा है कि तो जो राउंड द यह मक्का होती है हिंदुस्तान में और मक्का से इथेनॉल बनेगा और सबसे बात हमने बड़ा फाइट किया कि मक्का का डीजल का प्राइस जब तक नहीं बढ़ेगा तो कंपनी ठीक पड़ेगा अब डीजल का रेट भी बढ़ाया है गवर्नमेंट ने तभी किसान लगाएगा मक्का तब इंडस्ट्री वाले लगाएंगे तो इसलिए डीजल डीजे लगेगा मक्का की खपत होगी और मक्का की खपत होगी किसानों की मार्केट अपने आप हो जाएगी आप थोड़ा दिन रुको इंडस्ट्री वाले आपके पीछे होंगे और किसान आगे होगा ये सोचने की बात है